हेलो दोस्तों, चलो देखते हैं कौन सा कलर है, हरा कलर है या नीला कलर है। अगर आपको हरा कलर लगता है तो लाइक पर क्लिक करें। अगर आपको नीला कलर लगता है तो सब्सक्राइब पर क्लिक करें, लेकिन उसको देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे, जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। दोस्तों, ये तो हरा कलर है।